रिकॉर्डिंग भी स्टार्ट हो गया है। क्लियर? ओके। प्लीज स्टार्ट राइटिंग। अरे यार, चलिए, हम लोग का जो चैप्टर चल रहा है, चैप्टर का नाम है लिखना स्टार्ट। हमने टेक्निकली ये लेक्चर 2 है। कौन सा टॉपिक चल रहा है? एम्प्लॉई स्टॉक ऑप्शन प्लान, जिसे हम ईसॉप बोलते हैं। ओके, लिखना स्टार्ट। हियर एम्प्लॉइज आर गिवन ऑप्शन बट नॉट कंपल्सन टू बाय शेयर्स एट कंसेशनल प्राइस और सम टाइम फ्री। ऑन फुलफिलमेंट ऑफ सर्टन कंडीशंस। वो कंडीशन को क्या बोलते हैं? वेस्टिंग कंडीशन। हियर एम्प्लॉइज आर गिवन ऑप्शन बट नॉट कंपल्सन टू बाय शेयर्स एट कंसेशनल प्राइस और सम टाइम फ्री ऑन फुलफिलमेंट ऑफ सर्टन कंडीशंस। उसको हम क्या बोलते हैं? वेस्टिंग कंडीशन। ओके। ग्रांट डेट, इट इज द डेट ऑन विच द प्लान इज अनाउंस्ड बाय द कंपनी। देन एक्सरसाइज प्राइस, इट इज दैट कंसेशनल प्राइस एट विच एम्प्लॉई कैन बाय दी शेयर्स फ्रॉम द कंपनी। वेस्टिंग पीरियड, इट इज दैट पीरियड इन विच द एम्प्लॉई हैज टू फुलफिल सर्टन कंडीशंस नोन एज वेस्टिंग कंडीशंस। देन वेस्टिंग डेट, इट इज दैट डेट ऑन विच He fulfilled
the conditions and options vest to him, that is employee gets right to buy the shares. Next, exercise period. It is the time from vesting date. It is a time from vesting date during which employee can buy the shares from the company. Okay. Intrinsic value of option equal to market price on grant date minus exercise price. Next, fair value of option it is the fair value of option that is fair value of concession in shares. It is calculated by option pricing models accounting value of option it is the amount which is to be expensed out over vesting period as employee cost. First choice to expense out is fair value of option, and if that is not available, then second preference is intrinsic value of option.
Second preference is intrinsic value of option. Next, unvested option lapsed. If any employee leaves the company during vesting period, his unvested option lapses. Vested option lapsed. If any employee does not buy shares in exercise period, then his vested option lapses. अब फटाफट लिख दो, हम लोग आगे जा रहे हैं, हम लोग सम्स कर रहे हैं. लिख दिया. सर थोड़ा सा ऊपर कीजिए ना स्क्रीन को. क्या सर? थोड़ा सा ऊपर कीजिए. हाँ थैंक यू सर. सर थोड़ा सा और ऊपर करिए ना, ऊपर का छूट गया थोड़ा सा. अभी कितना ऊपर करो? बस बस. Employee stock option plan. Here employees are given option but not compulsion to buy shares at concessional price or sometime free on fulfillment of certain conditions, vesting conditions. Grant date, it is the date on which the plan is announced by the company. Exercise price, it is that concessional price at which employee can buy the shares from the company. Vesting period, it is that period which the employee has to fulfill certain condition known as vesting conditions. Vesting date, it is that date on which he fulfills the conditions option vest to him, that is employee gets right to buy the shares. Exercise period, it is time from vesting date within which employee can buy the shares from the company. Intrinsic value of option, market price on grant date minus exercise price. Fair value of option, it is the fair value of option, that is fair value of concession in shares. Is calculated by option pricing models, statistical formula of the
इतना लिख दिया ऊपर का जल्दी। चलिए मुझे सम स्टार्ट करना है, ये तो मैं पहले इसके लिए लिखा दे रहा हूँ कि कोई स्टूडेंट लोग लेट आए हैं तो दे डोंट मिस आउट। नीचे का दिया ना? हाँ नीचे का दिया ना? चले स्टार्ट करें। इतना हो गया तो मुझे बोलो। चले आगे जाऊं? नेक्स्ट करंट ईयर ऑप्शन एक्सपेंसेस टू बी अकाउंटेड एज to be accounted as employee compensation costs. Current year option expenses to be accounted as employee compensation cost. Number of options multiply by fair value of option first preference or intrinsic value of option IV मतलब intrinsic value सेकंड प्रीफरेंस डिवाइडेड बाय वेस्टिंग पीरियड मल्टीप्लाई बाय एक्सपायर्ड पीरियड माइनस ऑलरेडी चार्ज टू पी एन एल। ये क्या है मैं बताएगा फॉर्मूला। व्हाट इज दिस फॉर्मूला आई विल टेल यू जब सम करेंगे। नंबर ऑफ ऑप्शंस मल्टीप्लाई बाय फेयर वैल्यू ऑफ ऑप्शन फर्स्ट प्रीफरेंस और इंट्रेंसिक वैल्यू ऑफ ऑप्शन सेकंड प्रीफरेंस डिवाइड बाय वेस्टिंग पीरियड इंटू एक्सपायर्ड पीरियड माइनस ऑलरेडी चार्ज टू पी एन एल। चलो फास्ट लिखो अभी। Journal entries on grant date no entry second unvested option lapsed
ड्यूरिंग द ईयर व्हेन एम्प्लॉई लीव्स कंपनी नो एंट्री unvested option lapse during the year when employee leaves the company no entry third at the end of year or vesting conditions fulfilled whichever is early vesting condition fulfilled at end whichever at the end of the year or vesting condition fulfilled at end whichever is early recognize current year expenses. Recognize current year expenses. Employee compensation expenses. Account debit to ESOP outstanding account. Okay. Employee compensation expenses account is transferred to profit and loss account. Balance of ESOP outstanding account appears in balance sheet in reserves and surplus account. When shares purchased by employee, that is option exercised. When shares purchased by employee, that is option exercised. Bank account debit, actual receipt, ESOP outstanding account debit, amount accumulated on that shares, on that option. To share capital account face value to securities premium account balancing figure. When vested option lapsed, that is shares not purchased, that is shares not purchased,
ESOP, outstanding account debit to general ESOP. Number of option lapsed multiply by accumulated option amount multiply by accumulated option amount per share per option. चलो मेरे नोट्स पूरी हो गई है, अब मैं समझाता हूँ आपको क्या है. अब हम लोग सम स्टार्ट करेंगे, आपको स्पीड करना होगा. I will not give you more time to write. थोड़ा फास्ट लिखो. Half an hour I have spent just for giving you the notes. लिख दिया. अरे जल्दी बोलो, लिख दिया तो बोलो, तो मैं आगे जाता हूँ. मुझे भी सम पर जाना, मुझे भी सम करना है, मुझे टॉपिक भी समझाना है, सम भी करना है. लिख दिया तो मुझे बोलो. एक काम करो, आप फोटो निकाल दो, बाद में लिख देना. अभी मैं आगे जा रहा हूं, वीडियो पोस्ट करके लिख डालना. आई कांट गिव यू मोर टाइम टू राइट. मुझे सब समझाना है. राइट, चलिए आप लोग वीडियो देखने वाले वीडियो पोस्ट करके लिख डालो, और नोट्स लिखने वाले इसका फोटो निकाल के लिख डालो. आई कांट गिव मोर टाइम. एक इम्पोर्टेंट, एक स्मॉल इधर वर्ड ऐड करना है, वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड यू टू ऐड इन दिस फॉर्मूला, नंबर ऑफ ऑप्शंस. ये वर्ड ऐड करना बहुत जरूरी है. लाइकली टू वेस्ट एट एंड, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है. अभी जो लिखा था, नंबर ऑफ ऑप्शंस लाइकली टू वेस्ट एट एंड इज वेरी इंपॉर्टेंट. नंबर ऑफ ऑप्शंस लाइकली टू वेस्ट एट एंड, ये लाइकली टू वेस्ट एट एंड रह गया था. लाइकली टू वेस्ट एट एंड, ठीक है. अब हम टॉपिक स्टार्ट करते हैं. जो लोग ने नहीं लिखा है, आप ये वीडियो को पोस्ट करके लिख दो, या तो फोटो गिरा दो जल्दी से. चलो, क्या आपको फोटो निकाल लेना है ये जल्दी से, सो दैट यू कैन राइट आफ्टरवर्ड. कोई फोटो गिरा क्लिक करके
ग्रुप पर डाल देना, ठीक है? सम ऑफ यू कैन क्लिक द फोटो एंड पोस्ट इट ऑन द ग्रुप, एंड वीडियो देखने वाले वीडियो पोस्ट करके लिख सकते हैं नोट्स को. चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं. टॉपिक क्या, अभी लिखना बंद है, अभी बहुत हो गया. हम लोग का टॉपिक ईसॉप है, राइट? एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान. मैं टॉपिक एक बार फास्ट थोड़ा रिकैप करवा देता हूँ. टेक्निकली वीडियो नंबर 2 है, मैंने लास्ट लेक्चर में सिखाया था, बट आप डायरेक्टली ये वीडियो देखते हैं तो भी आप समझ जाएंगे. एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान. स्टॉक माने शेयर्स, अमेरिका में, यूरोप में स्टॉक बोलते हैं, ओके? एग्जैक्टली क्या है? सपोज हमारी सॉफ्टवेयर कंपनी है, हम चाहते क्या है? ह्यूमन रिसोर्स, एम्प्लॉयज आर मोस्ट वैल्यूएबल असेट, हम चाहते हैं वो हमारी कंपनी में रहे. हम उसको एक लालच दे रहे, ग्रीड का यूज कर रहे हैं. क्या क्या स्कीम दे रहे? हम एम्प्लॉय को एक स्कीम दे रहे हैं, यू बी विथ अस फॉर नेक्स्ट 3 ईयर्स, हमारी कंपनी में 3 ईयर्स के लिए काम करो, डोंट लीव, टिके रहो. हमने ऐसा स्कीम 1 for 20 को अनाउंसमेंट किया है, ओके? मार्च 21, मार्च 22 एंड मार्च 23. हम क्या बोलते हैं? इफ यू वर्क फॉर 3 ईयर्स तो हम तुम्हें एग्जाम्पल 1,000 शेयर्स कंसेशनल रेट पर देंगे. कंडीशन है 3 ईयर्स हमारी कंपनी में काम करो. तो 3 ईयर्स यहाँ से यहाँ तक जो उसे काम करना है ना, कंपल्सरी, डोंट लीव, उसको वेस्टिंग कंडीशन बोलते हैं. ऐसा स्कीम हमने आज अनाउंस किया, इसे ग्रांट डेट बोलता हूं, आज की डेट को. 3 साल पूरा हो जाएगा, इसे वेस्टिंग डेट बोलते हैं. हमने एम्प्लॉय को बोला है हम तुझे 1,000 शेयर्स खरीदने का अधिकार दे रहे हैं, 1,000 शेयर परचेस करने का ऑप्शन दे रहे हैं. सपोज आज का मार्केट प्राइस 120 है, मैं एम्प्लॉय को बोलता हूं मैं तुझे सस्ते भाव 30 रुपीज में शेयर्स देगा एट द एंड ऑफ थर्ड ईयर. एम्प्लॉय तो बहुत खुश है बिकॉज उसे 90 रुपीज का फायदा हो गया. ये 30 रुपीज वो कंपनी का देके शेयर्स खरीद सकता है एट द एंड ऑफ थर्ड ईयर के बाद. 30 रुपीज को हम एक्सरसाइज प्राइस बोलते हैं, और 90 रुपीज का ये कंसेशन है ना, वो ऑप्शन डिस्काउंट, ऑप्शन की वैल्यू है. ऑप्शन की वैल्यू ये एट द एंड ऑफ थर्ड ईयर, जब उसने काम पूरा कर दिया, 3 ईयर्स की कंडीशन पूरी हो गई, फिर उसे शेयर खरीदने का अधिकार प्राप्त होगा. ऐसे ही विल हैव ऑप्शन टू बाय द शेयर्स. बट ऐसा नहीं है कि वो 31 मार्च रात को 12 बजे चेक लेके आएगा, नहीं, हम उसे और टाइम देते हैं. हम क्या बोलते हैं? आई एम गिविंग यू मोर टाइम, से 12 more months, समझने के लिए. आई एम गिविंग यू 12 more months काय के लिए? विद इन दैट यू डिसाइड यू वॉन्ट टू बाय द शेयर्स, पे मनी एंड टेक द शेयर्स. तो ये जो पीरियड है ये लास्ट डेट है, क्या आप इसके बीच में कभी भी ले सकते हैं. ये पीरियड को हम एक्सरसाइज पीरियड बोलते हैं, ऑप्शन एक्सरसाइज शेयर्स परचेज. सपोज कोई आदमी बीच में ही चला जाता है तो ऐसे अनवेस्टेड ऑप्शन लैप्स्ड, उसका बैड लक. सपोज लास्ट डेट पर कोई नहीं खरीदता है तो बाद में आई विल से बाद में नहीं खरीद सकता है ना, ही कंपनी विल नॉट सेल हिम आफ्टरवर्ड. वेस्टेड ऑप्शन लैप्स्ड, क्योंकि वेस्ट किया गया ऑप्शन का अधिकार चला गया. ओके, ग्रांट डेट स्कीम अनाउंस किया, आज का मार्केट प्राइस 120 है, हम एम्प्लॉय को कंसेशनल रेट 30 रुपीज, जिसको एक्सरसाइज प्राइस बोलते हैं, उसमें देंगे. एम्प्लॉय को 90 का फायदा दिख रहा है, क्लियर कट दिख रहा है. 3 ईयर्स तक उसको काम करना है, वी कॉल इट अ वेस्टिंग पीरियड. ये 3 ईयर्स का पीरियड को वेस्टिंग पीरियड बोलते हैं और कंडीशन को वेस्टिंग कंडीशन बोलते हैं. ये पीरियड को क्या बोलते हैं? पीरियड को वेस्टिंग पीरियड, और कंडीशन को क्या बोलते हैं? वेस्टिंग कंडीशन. 3 ईयर्स मार्च 23 को खत्म हुआ, वो डेट को वेस्टिंग पीरियड बोलते हैं. हिंदी में बोले तो अधिकार प्राप्त हो जाना, ऑप्शन वेस्ट टू हिम, ही गेट्स द राइट टू बाय द शेयर्स. फिर हम और कुछ टाइम देते हैं, 6 महीना, 6 मंथ, 12 मंथ, उसे एक्सरसाइज पीरियड बोलते हैं. बीच में कभी भी वो शेयर्स खरीद सकता है पैसा देके. लास्ट डेट के बाद ऑब्वियसली चला जाएगा उसका अधिकार, तो वी से वेस्टेड ऑप्शन लैप्स्ड. ठीक है, अब हमको करना क्या है? हमको ये जो 90 रुपीज़ है ना, 3 साल को एक्सपेंस आउट करना है. ये 90 रुपीज़ को क्या बोलते हैं?
इंट्रिंसिक वैल्यू ऑफ ऑप्शन, हिंदी में बोले तो आंतरिक मूल्य, ये जो ऑप्शन है अधिकार है उसकी वैल्यू, अधिकार की वैल्यू, अधिकार की वैल्यू कितनी है 90, 120 क्यों नहीं, अबे 30 तो पैसा देना पड़ेगा ना, 30 रुपीज, सो ये जो अधिकार की वैल्यू है ना 90 रुपीज, उसको मुझे 3 साल में एक्सपेंस आउट करना पड़ेगा। क्या बोला? 3 साल में एक्सपेंस आउट करना पड़ेगा, से 30 30 30 क्या एंट्री करके करूं? एम्प्लॉई कॉम्पेंसेशन एक्सपेंसेस डेबिट 30 30 30 एवरी ईयर, एवरी ईयर टू ईशॉप आउटस्टैंडिंग, जब फाइनल अकाउंट बनाते हैं ना 30 30 30 एवरी ईयर, तब एम्प्लॉई एक्सपेंस तो पीएनएल में जाएगा, और पता है ईशॉप कहाँ जाएगा? बैलेंस शीट में, रिजर्व्स एंड सरप्लस एड में। दैट मीन्स आप ध्यान से देखेंगे, एक्सपेंसेस तो नॉमिनल अकाउंट है, 30 30 30 करके राइट ऑफ हो जाएगा, लेकिन ईशॉप आउटस्टैंडिंग में तो बैलेंस बढ़ते जाएगा ना। क्या तुम्हारे में से कोई सोच के बोलता है जब 3 ईयर्स पूरा होगा एम्प्लॉई एक्सपेंसिस में बैलेंस नील होगा, लेकिन ईशॉप आउटस्टैंडिंग में कितना होगा? चैट में लिख के बताओ, 3 ईयर्स के बाद में, 3 ईयर्स के एंड में ईशॉप आउटस्टैंडिंग में बैलेंस कितना होगा, कोई लिख के मुझे बताओ। ईशॉप आउटस्टैंडिंग चैट में लिखो, ईशॉप आउटस्टैंडिंग में बैलेंस कितना होगा 3 ईयर्स के एंड में। कुश मोदी सबसे पहला सही जवाब, एंड 22 स्टूडेंट ने सही जवाब दिया है, क्योंकि एम्प्लॉई एक्सपेंस तो एक्सपेंस है, नॉमिनल अकाउंट 30 30 30 पीएनएल में जाएगा, ईशॉप आउटस्टैंडिंग में 30 30 अक्यूमुलेट होकर 90 रुपीज हो जाएगा। ओके, अब मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन, 3 ईयर्स के बाद एम्प्लॉई 30 रुपीज लेके मेरे से शेयर्स लेता है, आई गिव हिम शेयर्स, सोच के आंसर देना, हाँ एकदम समझ के आंसर देना। कंपनी एम्प्लॉई को एट द एंड ऑफ थर्ड ईयर, कभी भी बीच में एक्सरसाइज पीरियड में, शेयर्स क्या प्राइस पर बेच रही है, सेल कर रही है? मैं तुमको चॉइस देता हूं, कंपनी कितने में शेयर्स एम्प्लॉई के बेच रही है? चॉइसिस 30 रुपीज वर्सेस 120 रुपीज। आई रिपीट माई क्वेश्चन, अब चैट में लिख के आंसर देना, वीडियो देखने वालों इंटेलिजेंट क्वेश्चन है, सोच के आंसर देना। आई रिपीट माई क्वेश्चन, 3 साल पूरा हो गया एक्सरसाइज पीरियड में, एम्प्लॉई 30 रुपीज लेके आएगा, कंपनी से शेयर्स लेके जाएगा, बिकॉज वो एग्रीमेंट है। अब मेरा क्वेश्चन है, कंपनी के एंगल से सोचो, कंपनी ने एम्प्लॉई को कितने रुपीज में शेयर्स बेचा है, 30 में कि 120 में? एक भी आंसर नहीं आया लिख के। आई रिपीट, कंपनी ने एम्प्लॉई को कितने रुपीज में शेयर्स बेचा है, एक भी आंसर नहीं आया। चॉइस तो दे रहा हूं मैं, या तो 30 सही जवाब है या तो 120 सही जवाब है। कम 3 साल के बाद, सबसे पहले नीतीश बोलता है 120, 22 स्टूडेंट ने बोला है 120। क्या आप कोई माइक में बता सकते हैं कंपनी ने 120 में क्यों बेचा है? मुझे तो ऐसा लगा कंपनी ने 30 रुपीज में बेचा है ना, 90 का तो डिस्काउंट दे दिया है, कंसेशन दे दिया है, 120 आंसर राइट है, लेकिन कोई मुझे बता सकता है क्यों? कोई माइक में बताना चाहता है क्यों 120? कंपनी ने 120 रुपीस में एम्प्लॉय को शेयर्स बेचा है, सही जवाब है। 120 क्यों, लेकिन लॉजिक क्या? अपेरेंट आंसर 30 दिखता था ना, एम्प्लॉय 30 चेक देके शेयर्स लेके जाएंगे, बट वो गलत है, 120 सही है, लेकिन एक भी आंसर नहीं दे रहा है, एक्सप्लेनेशन कोई नहीं दे रहा है। 22 स्टूडेंट ने 120 सही जवाब दिया है, कोई आंसर नहीं देना चाहता है, चलो मैं ही दे देता हूं, 120 में क्यों? अरे वेरी सिंपल, 30 रुपीज तो कैश, मारवाड़ी लैंग्वेज में बोलेंगे तो रोकड़ा, एंड 90 रुपीज का काम, एम्प्लॉय को काम करना है ना, तब जाके शेयर्स मिलता है। सो एम्प्लॉय ने 3 साल में काम भी तो किया है, उसकी वैल्यू जो हमने एक्सपेंस आउट किया है 30 30 30, दैट मीन्स एम्प्लॉय को ये शेयर्स 120 में पड़ा है, 30 कैश में 90 का काइन, कंपनी ने 120 में बेचा है। सो जर्मल क्या करेंगे पता है, एट द एंड ऑफ थर्ड ईयर बैंक डेबिट 30 और 90 का काम का पैसा कौन से अकाउंट में पड़ा है, सोच के आंसर दो, 90 का अकाउंट का पैसे कौन से अकाउंट में पड़ा है? ईशॉप आउटस्टैंडिंग टू व्हाट? शेयर कैपिटल तो हमेशा फेस वैल्यू लिखा जाता है,
एज्यूमिंग फेस वैल्यू 10 रुपया है तो आप बता सकते हैं बैलेंसिंग फिगर 110 क्या आएगा, लिख के बताओ चैट में। कंपनी ने 120 में शेयर्स बेचा है 10 रुपीज फेस वैल्यू वाले, लेकिन 120 मिला कैसे? अरे वेरी सिंपल, 30 रुपीज कैश, 90 काइन। तो बताइए 110 का क्या है? सिक्योरिटीज प्रीमियम। 120 करंट मार्केट प्राइस है ना? 120 रुपीस ग्रांट डेट की मार्केट प्राइस है। कंपनी ने ग्रांट डेट पर ही एक फॉरवर्ड सो कॉन्ट्रैक्ट कर दिया था कि चलो आज प्राइस नक्की कर लेते हैं। क्या बोला? ये एंट्री तो एंड में है जब शेयर्स खरीदते हैं, बाद में तो शेयर का प्राइस बढ़ भी गया हो सकता है, घट भी हो सकता है, मगर कंपनी ने पहले ही दिन एम्प्लॉई से क्या कॉन्ट्रैक्ट कर दिया, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। मैं तुम्हें 120 रुपीस में शेयर्स बेच रहा हूं, तू मुझे 30 रुपीस कैश देना, 90 रुपीस का काम दे देना। बाद में प्राइस बढ़ा घटा कंपनी को कोई लेना देना नहीं है, वो रिस्क शेयर होल्डर की हो जाएगी। भाव बढ़ा फायदा शेयर होल्डर का, भाव घटा नुकसान शेयर होल्डर का। हम कंपनी की बुक में एंगलते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम आज ही कोई कंपनी वाले फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, कुश मोदी तुम्हारे से मैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करता हूं, मैं तुम्हें मैंगो 600 रुपीज डजन देगा, ओके? लेकिन रुकिए, सेटलमेंट हम मई में करेंगे, तुम पैसा भी मई में देना, मई मंथ में मैं डिलीवरी भी तुझे मई में देगा। तो पता है मई मंथ में भाव ऊपर होगा या नीचे होगा? हमारा कॉन्ट्रैक्ट तो 600 रुपीज में ही एंटर हुआ है, रिसीट एंड पेमेंट ऑफ मनी 600 से ही होगा। डू यू अग्री, यस और नो? जल्दी बोलो कुछ। मैंने आज ही तेरे से सौदा कर लिया है, आज लक्की डे है 20 जनवरी। क्या सौदा किया है? मैं तुम्हें 10 डजन मैंगो बेच रहा हूं, प्राइस पर डजन मैंगो 600 रुपीज फिक्स, लेकिन डिलीवरी 15 मई को करेगा, तो पैसा भी मुझे 15 मई को देना, लेकिन भाव आज ही नक्की हो गया। फिर 15 मई को भाव बढ़ गया या घट गया, नुकसान होगा या फायदा होगा, वो तुम्हारा होगा, मेरा कंपनी वाले को तो 600 रुपीज में पैसा मिलेगा उस दिन, मैं एंट्री कर देगा कैश अकाउंट डेबिट टू सेल्स अकाउंट 600। एग्जैक्टली ऐसे ही कंपनी ने ग्रांट डेट पर एम्प्लॉई के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है, सौदा किया है। क्या? मैंने तुझे 120 रुपीज में शेयर्स बेचा, तू मुझे अभी पैसा मत देना, 3 साल के बाद देना। लेकिन तुम पैसा कितना देंगे? 30 रुपीज कैश देंगे, 90 रुपीज का काम देना है। तो बताओ, मेरा तो 120 में शेयर्स बेचा है, भाव बढ़ा एम्प्लॉई का फायदा, भाव घटा उसका नुकसान, कंपनी को कोई फर्क नहीं है, उसने 10 रुपया फेस वैल्यू वाले शेयर्स 120 में बेच दिया है, सो 110 प्रीमियम हो जाएगा। ओवर, नेक्स्ट पॉइंट। सपोज 3 साल के बाद एम्प्लॉई बोलता है मुझे शेयर्स खरीदना ही नहीं है, जाओ, तो अच्छा है, कंपनी बोलता है तू भी खुश मैं भी खुश, कंपनी को तो फायदा हो जाएगा। तो ये ईसोप आउटस्टैंडिंग का बैलेंस को कहां ट्रांसफर कर दूं? 90 रुपीज जमा हुआ है ना, कहां ट्रांसफर कर देंगे? जनरल रिजर्व में। कहां ट्रांसफर कर देंगे? जनरल रिजर्व में। यदि शेयर्स खरीदना नहीं है 3 साल के बाद, तो कंपनी को एक प्रॉफिट हो जाएगा, बट वो 3 साल का प्रॉफिट है, तो 1 साल के पीएनएल में न लिखते हुए जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करते हैं। क्लियर? ओवर। विद दिस बैकग्राउंड, ये बैकग्राउंड के साथ हम सम पर चलते हैं। ओके, हमको 3 साल में कितना एक्सपेंस आउट करना है, जल्दी से आंसर दो, पर ऑप्शन पर शेयर, जल्दी से बोलो ना, 3 साल में कितना एक्सपेंस आउट करना है, जल्दी बोलो। 90 रुपीज तुम्हारे लेवल पर, इंटरसी लेवल में ये 90 रुपीज एक्सपेंस आउट करेंगे, बट फाइनल सी एंड रियल लाइफ में वर्ड है ना, इंट्रिंसिक वैल्यू के बदले में एक वर्ड होता है, उसे बोलते हैं फेयर वैल्यू ऑफ ऑप्शन। ये जो ऑप्शन है ना 90 रुपीज, उसकी रियल वैल्यू निकालनी होती है, वो 88 हो सकता है, 92 हो सकता है, क्योंकि उसकी वैल्यू डिपेंड्स ऑन मैनी फैक्टर, कंपनी का ग्रोथ रेट, कंपनी का एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस, कंपनी का डिविडेंड। उसके लिए स्टेटिस्टिक में मॉडल आता है, फॉर्मूलास आती है, उसे ऑप्शन प्राइसिंग मॉडल बोलते हैं। तो रियल लाइफ में 3 साल में मुझे किसको एक्सपेंस आउट करना होता है, ये जो 90 रुपीज है ना, उसका फेयर वैल्यू। सो जब भी फेयर वैल्यू दिया जाता है, तो उसे मैं 3 साल में एक्सपेंस आउट करेगा। तुम्हारे इंटरसीए लेवल पर वो कभी नहीं देते हैं, तो मैं किसे 3 साल में एक्सपेंस आउट करेगा? इंट्रिंसिक वैल्यू। लेकिन फॉर्मूला में मैंने लिखा था कि फर्स्ट चांस है ना,
फेयर वैल्यू का मुझे एक्सपेंस आउट करना है, ऐसा लिखा था, मगर फेयर वैल्यू नहीं देते हैं तो सेकंड चांस में इंट्रिंसिक वैल्यू को एक्सपेंस आउट करते हैं। आई रिपीट, 3 साल में मुझे एक्सपेंस आउट करना पड़ेगा ऐसे एम्प्लॉई कॉस्ट, तो किसे एक्सपेंस आउट करना होता है? फेयर वैल्यू ऑफ ऑप्शन। वो नहीं देते, वो कभी नहीं देंगे तुम्हारे इंटर सीए लेवल पर, फाइनल सीए में हर सम में देंगे, तो फिर मैं इंट्रिंसिक वैल्यू से एक्सपेंस आउट करेगा। फेयर वैल्यू डिविडेंड मिलेगा क्या? वापस बोलो, 3 साल का डिविडेंड मिलेगा क्या? नहीं, नहीं मिलेगा ना, जब तक शेयर्स नहीं मिलता है तब तक नहीं मिलेगा। जब तक शेयर्स अलॉट नहीं होता है ना, तब तक एम्प्लॉई को डिविडेंड नहीं मिल सकता है, क्योंकि वो शेयर होल्डर नहीं बना ना इसके लिए। चले, चलो विद दिस बैकग्राउंड हम लोग फटाफट सम पर चलते हैं, थोड़ा फास्ट भी कर देंगे। चलिए, अ कंपनी हैज, आप फोटो निकाल लो, आप फोटो निकाल लो, चलिए फोटो निकाल लो, क्योंकि आपको क्वेश्चन लगने वाला है, मैं वापस वापस क्वेश्चन पर नहीं आने वाला हूं। अ कंपनी हैज इट्स शेयर कैपिटल डिवाइडेड इनटू रुपीज 10 ईच, इट ग्रांट्स 500 ऑप्शन दिया है ऑन 1/499 एट 40 एंड द मार्केट प्राइस इज 160 ग्रांट डेट का मार्केट प्राइस है, 40 रुपीज हमारी एक्सरसाइज प्राइस है। आप इंट्रिंसिक वैल्यू, ऑप्शन की वैल्यू कितनी बता सकते हैं? 160 मार्केट प्राइस है, 120 ऑप्शन का वैल्यू, उसे इंट्रिंसिक वैल्यू बोलते हैं। हमने एम्प्लॉई को बोला, हमने आज ही सौदा कर लिया है कि मैं तुझे शेयर्स 160 में बेच रहा हूँ, तू मुझे कैश 40 देना और 120 रुपये का काम देना। वेस्टिंग पीरियड इज 2.5 ईयर, तू मेरे 3 ईयर्स नहीं है, ये प्रॉब्लम है, 2.5 ईयर है। एंड मैक्सिमम एक्सरसाइज पीरियड इज 1 ईयर, मतलब 2.5 ईयर के बाद भी 1 ईयर। 150 अनवेस्टेड ऑप्शन लैप्स्ड ऑन 151, थोड़े लोग बीच में ही चले गए। 300 ऑप्शंस आर एक्सरसाइज्ड, 50 ऑप्शन लैप्स्ड, यू आर रिक्वेस्टेड टू पास जर्नल एंट्री एंड प्रिपेयर द लेजर अकाउंट। ठीक है, आई होप आपने फोटो निकाल लिया। अब मैं डायग्राम ड्रॉ करता हूँ, ओके? चलिए, आप भी प्रॉब्लम का आंसर स्टार्ट करो मेरे साथ। क्वेश्चन 1 स्टार्ट करिए, क्वेश्चन 1 डायग्राम भी ड्रॉ करते हैं। यह है 1499, उसे ग्रांट डेट बोलते हैं, 2.5 ईयर का पूरा होने वाला है, मार्च 2001 और 6 महीना, 30 सितंबर 2001, बराबर ना? 1499 के बाद मार्च 2001, 1 ईयर, सेकंड ईयर एंड 6 मंथ, ये 6 मंथ है। फिर 12 मंथ का हम टाइम दे रहे हैं ना, आई थिंक सो, हम 12 मंथ का टाइम दे रहे हैं ना कि हाँ, मैक्सिमम एक्सरसाइज पीरियड इज 1 ईयर, तो 30 सितंबर 2002, ये है एक्सरसाइज पीरियड। ये डेट को क्या बोलते हैं? वेस्टिंग डेट। ये अपनी लास्ट डेट है टू बाय द शेयर्स, और ये पूरा का पूरा जो पीरियड है उसे वेस्टिंग पीरियड बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसे? वेस्टिंग पीरियड। एक आदमी बीच में भाग गया था, 150 अनवेस्टेड ऑप्शन लैप्स्ड ऑन फर्स्ट मे को एक आदमी भाग गया इधर, 150 ऑप्शन लेफ्ट, वो चला गया। ठीक है, बाकी की बात बाद में करते हैं हम लोग। हम यहां से स्टार्ट करते हैं, मार्केट प्राइस 160 है, एक्सरसाइज प्राइस 40 है, इसको इंट्रिंसिक वैल्यू बोलते हैं। ये प्रॉब्लम है, मुझे 120 को 2.5 ईयर में एक्सपेंस आउट करना है। क्या करना है?
टू एंड हाफ ईयर में 120 को एक्सपेंस आउट करने वाला हूँ। रियल में जो मुझे एक्सपेंस आउट करना है ना, उसमें ये 120 की जो फेयर वैल्यू है ना, उसे एक्सपेंस आउट करना है। 120 की फेयर वैल्यू 110, 110, 12, 15 के आजू बाजू कुछ होती है, बट वो हमको इंटरमीडिएट सीए लेवल में कभी नहीं देते हैं, तो हम 120 को ही एक्सपेंस आउट करते हैं। ओके, अब हमारा सम स्टार्ट होता है। आप इतना लिखो, अब जर्नल एंट्री की लाइन ड्रॉ करो, जर्नल एंट्रीज फर्स्ट ईयर। मेरा फर्स्ट ईयर स्टार्ट होता है 1499 से मार्च 2000, ये मेरा फर्स्ट ईयर है। फटाफट लिखना स्टार्ट करो, ठीक है। 1499 ग्रांट डेट, नो एंट्री, ग्रांट डेट नो एंट्री। आप ऊपर लिखना है तो लिख सकते हैं, जो प्रॉब्लम का है वो टाइप वन है। व्हेन वेस्टिंग पीरियड मोर देन वन ईयर, फर्स्ट टाइप के क्वेश्चन है। व्हेन वेस्टिंग पीरियड मोर देन वन ईयर, मतलब जिस ईयर में मैंने स्कीम अनाउंस किया उसी ईयर में नहीं खत्म हो जाती है, उसको दो तीन साल काम करना है। टाइप वन, व्हेन वेस्टिंग पीरियड मोर देन वन ईयर। चलिए फटाफट स्टार्ट करो। सो ग्रांट डेट नो एंट्री, कोई बता सकता है क्यों ग्रांट डेट पर नो एंट्री? अरे उसने अभी तक काम ही किधर किया है, उसने अभी तक काम ही किधर किया है, सो ग्रांट डेट नो एंट्री। चलिए सो सोच समझ के बोलो, मेरी नेक्स्ट एंट्री कब आएगी? 31 मार्च 2000। काय के लिए, क्यों? फॉर रेकॉग्नाइजिंग करंट ईयर एक्सपेंस, फॉर रेकॉग्नाइजिंग करंट ईयर एक्सपेंस। क्या आपको पता है मैं एंट्री क्या कर, अभी मैं यहां आ गया हूं, एम्प्लॉय ने काम किया ना एक साल एम्प्लॉय ने काम किया है तो एक साल को तो खर्चा लग गया, एक्सपेंस लग गया। 120 रुपीज टू एंड हाफ ईयर का है तो वन ईयर का कितना होगा, अमाउंट कैलकुलेट करेंगे। एंट्री बताओ क्या करूं करंट ईयर में? आप एंट्री कर सकते हैं एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस डेबिट, या तो एम्प्लॉय कॉम्पेंसेशन एक्सपेंसेस डेबिट टू ईसॉप आउटस्टैंडिंग अकाउंट। एक साल पूरा हो गया, उसने काम भी कर दिया है, बींग करंट ईयर एक्सपेंस रिकॉग्नाइज्ड, पहले ईयर का एम्प्लॉय कॉस्ट लिख रहा हूं मैं, अमाउंट कैलकुलेट करेगा, बींग करंट ईयर एक्सपेंसेस रिकॉग्नाइज्ड। अच्छा, फाइनल अकाउंट में पोस्टिंग कैसे होगी? आंसर वेरी सिंपल है, ये जो भी एम्प्लॉय एक्सपेंस है वो तो पीएनएल में चला जाएगा, और ईसॉप आउटस्टैंडिंग का बैलेंस क्रेडिट डाउन ड्रॉट डाउन हम करेंगे। पीएनएल एम्प्लॉय कॉम्पेंसेशन एक्सपेंसेस अकाउंट बींग, अब मेन क्वेश्चन में अमाउंट कितना होगा, बींग एक्सपेंसेस ट्रांसफर्ड टू पीएनएल, अमाउंट कितना होगा? ओके, अमाउंट कितना होगा वो मेन है। एंट्री लिख दिया, मुझे फर्स्ट ईयर का एक्सपेंसेस लिखना है, एम्प्लॉय कॉम्पेंसेशन एक्सपेंस टू ईसॉप आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस को पीएनएल में ट्रांसफर करेगा। कोई बता सकते हैं मैं अमाउंट कैसे कैलकुलेट करूं? अमाउंट तब ध्यान से सुनना इधर, हाँ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। हमारे पास कितना ऑप्शन है? 500 ऑप्शन है। ओके, 500 ऑप्शन है। अब इधर देखना सुनना, हमको एक्सपेंस आउट इधर करना है, वी आर हियर,
एट दिस पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट. अभी जो मैं बोलता हूँ समझ के रखना, यहाँ खड़े खड़े एट द एंड ऑफ द ईयर हमेशा अंतिम लक्ष्य पर ध्यान देने का, आपको एस्टिमेट करने का. ओके आप यहाँ खड़े हैं फर्स्ट ईयर कि कितने एम्प्लॉई एंड में रहने वाले हैं, वो एस्टिमेट करो. तो आज की डेट में तो 500 ऑप्शन है, कोई बीच में छोड़ के नहीं गया, और कोई छोड़ के जाने वाला है वैसे अभी अपने को पहले से तो नहीं पता है, पहले से नहीं पता है. सुनना मैं क्या बोलता हूँ, आज की डेट में सबके सब एम्प्लॉई है, लेकिन सपोज क्वेश्चन में बोलते थे ना 50 हैज लेफ्ट इन द करंट ईयर एंड 100 और जाने वाले है, ऐसा एस्टिमेट किया है मैंने, अंदाज लगाया अनुमान किया है, तो मुझे एंड में 350 दिख रहा है. लेकिन कोई लेफ्ट के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है कि कितना गए और कितना एक्सपेक्टेड टू लीव है, तो हम एज्यूम करते हैं सबके सब रहने वाले हैं. सो आपको हमेशा नंबर ऑफ ऑप्शंस लाइकली टू वेस्ट एट द एंड देखना होता है. आई रिपीट वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहां भले आप है आज एंट्री मुझे 31 मार्च को करनी है, बट यहां बैठे बैठे आपको एक्सपेक्टेशन लगाना है. क्या बिजनेसमैन अंदाज लगा सकता है कि आज भले 500 है, 3 साल के बाद कितने आदमी रहेंगे? हाँ, क्यों अंदाज लगा सकता है? अरे क्योंकि बिजनेस लेके बैठा है, उसको मालूम है 10-20% एम्प्लॉई जाते आते चलता है. सो इजीली अंदाज लगा सकता है कि एंड में कितना रहने वाले. सो याद रखना, यदि हमें बोलते हैं कि एंड में कितने रहने वाले हैं तो वो देखो, वो नहीं बोला है तो हम एज्यूम करते हैं सबका सब रहने वाला है. क्या हमारे पेपर में बोला है एंड में कितना रहने वाले? नहीं बोला है. डोंट से 150 गया, अरे वो तो बाद में गया, हमको थोड़ी मालूम था जाने वाला है, हमको मालूम नहीं है, हमको नहीं बताया करंट ईयर में कितना गया, आगे कितना लाइकली टू गो, ऐसा अंदाज मैंने आज लगाया नहीं है. बट यदि मैं आज लगाता हूँ मार्च को तो मुझे वो लेना होता है, ठीक है. सो हमारे प्रॉब्लम में नहीं बताया है कि एंड में कितना लाइकली टू रिमेन. तो अभी देखो करंट ईयर का एक्सपेंस आप ये बाद में कैलकुलेट करेंगे, ठीक है. एक फॉर्मूला है, ध्यान से सुनना, नंबर ऑफ ऑप्शंस लाइकली टू वेस्ट एट एंड कितना मैं एज्यूम करता हूँ पूरा का पूरा आज जो है सब रहेंगे. बट यदि पेपर बोलता था कि 50 हैव लेफ्ट एंड 100 लाइकली टू गो, ऐसा अंदाज अनुमान आज ही लगाता हूँ तो मुझे 350 लेना है. 500 ऑप्शंस रहने वाले हैं, मैं एज्यूम करता हूँ सब रहने वाला है. पता है एक एक ऑप्शन का इंट्रिंसिक वैल्यू, फेयर वैल्यू कितना है? 120. तो आप टोटल करिए, 500 इंटू 120, 60,000. ये तो 2.5 ईयर का एक्सपेंसिस है. सो डिवाइड बाय 2.5 ईयर्स, तो उसमें से सिर्फ 1 ईयर खत्म हुआ है, आगे भी कुछ आगे आएगा बाद में अभी नहीं. तो बता सकते आप पर ईयर एक्सपेंस कितना हो गया? 500 ऑप्शन है, 120 रुपीज ऑप्शन का वैल्यू है, 60,000 पूरा 2.5 ईयर का है, डिवाइड बाय 2.5 ईयर, तो बताइए आंसर क्या आ गया? 24,000. इतना एक्सपेंसिस 1 ईयर का है, 24 फर्स्ट ईयर का, 24 सेकंड, लाइक दैट. फॉर्मूला क्या बनी? फॉर्मूला नंबर ऑफ ऑप्शन, एक मिनट, हेडिंग देना है तो मैं क्या लिखूं? सपोज मुझे एक हेडिंग देना है तो मैं इधर क्या लिखूं? मुझे हेडिंग देना है तो मैं इधर क्या लिखूं? बताओ हेडिंग में क्या लिखूं? नंबर ऑफ, एक मिनट, आप है ना, ये बाद में लिखना स्टार्ट करना, क्योंकि अभी हम लोग और जर्नल एंट्री करना है. कैलकुलेशन ऑफ करंट ईयर एक्सपेंसेस, ये बाद में आप कॉपी करना ही है. बोलो फॉर्मूला क्या है? नंबर ऑफ ऑप्शंस, आगे मैंने कुछ लिखवाया था, लाइकली टू वेस्ट एंड एट एंड मल्टीप्लाई बाय फेयर वैल्यू और इंट्रिंसिक वैल्यू ऑफ ऑप्शन, ये टोटल एक्सपेंस है, डिवाइड बाय व्हाट? वेस्टिंग पीरियड 2.5 ईयर का है, ओके, इनटू व्हाट? इनटू क्या किया मैंने? इनटू व्हाट? 1 साल पूरा या हुआ ना, 1 ईयर ओवर. और आगे कुछ लिखेगा फॉर्मूला में. सो 24 कैसा आया? 500 ऑप्शंस है,
120 ऑप्शन की वैल्यू है 60,000 टू एंड हाफ ईयर, सो 24,000 पर ईयर. सो इधर अमाउंट लिख डालो 24,000, फर्स्ट ईयर पूरा हो गया ऑल रिस्पेक्ट. कुछ क्वेश्चन है तो अभी पूछो, बताओ अमाउंट कैसे लाया. मुझे 120 रुपीज तीन साल के अंदर टू एंड हाफ ईयर के लिए अंदर राइट ऑफ कर देना है. टू एंड हाफ ईयर में मुझे ये राइट ऑफ कर देना है. आप यहाँ खड़े खड़े हमेशा देखने का एंड में कितना रहने वाले हैं, ठीक है. 500 ऑप्शन है एंड में, सब रहने वाला है क्योंकि कोई गया नहीं है, ऐसा नहीं बताया कोई जा रहा है जाने वाला है कि उसका भी कुछ नहीं लिखा है. तो 500 ऑप्शन 120 60,000 है डिवाइड बाई टू एंड हाफ ईयर, वन ईयर खत्म हो गया. ये फॉर्मूला है, आप फॉर्मूला ये बाद में लिखेंगे. चलिए अब सेकंड ईयर आ गया, अब हमारा सेकंड ईयर आ गया, वो वर्किंग बाद में करेंगे आप. सेकंड ईयर क्या है मेरा 1/4/2000 टू मार्च 2001. चलिए सेकंड ईयर देखो इधर है, अब हम यहां आ गए, अब हम लोग यहां आ गए 31 मार्च 2001. कोई आदमी बीच में गया नहीं है तो अगेन एंड ऑफ द ईयर मुझे एक्सपेंस आउट करना होगा. सो वापस से एक एंट्री कर दो, वापस से एक एंट्री कर दो मार्च 1. कौन सी एंट्री करेंगे, करंट ईयर का मुझे एक्सपेंसेस लिखना होगा. ये जो कंसेशन है वो कंसेशन नहीं है, एम्प्लॉई के लिए कंसेशन है, कंपनी को तो वो कॉस्ट है. एम्प्लॉई के लिए वो कंसेशन है, कंपनी के लिए तो वो कॉस्ट है. एम्प्लॉय कॉम्पेंसेशन के लिए एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस वर्ड भी चलता है, उसे क्या फर्क पड़ता है. बीइंग करंट ईयर एक्सपेंसेस रिकॉग्नाइज्ड, ये अमाउंट कैलकुलेट करेंगे हम लोग. एंड एक्सपेंस कहाँ जाएगा, पीएनएल में. और इस ऑफ आउटस्टैंडिंग बैलेंस शीट में दिस ऑफ सरप्लस. बीइंग करंट ईयर बीइंग एक्सपेंसेस ट्रांसफर. बीइंग एक्सपेंसेस ट्रांसफर. सो एवरी ईयर ये सिर्फ दो ही एंट्री होती है, एम्प्लॉई एक्सपेंस टू ईसोप आउटस्टैंडिंग. इनफैक्ट अभी अभी तुम्हारे बाद मेरा सीए फाइनल में लेक्चर है, उसमें भी यही टॉपिक चल रहा है, एम्प्लॉई एक्सपेंसेस टू ईसोप आउटस्टैंडिंग. एम्प्लॉई एक्सपेंस बीइंग ए नॉमिनल अकाउंट पीएनएल में चलाया जाएगा, ईसोप आउटस्टैंडिंग रिजर्व सरप्लस में आएगा. बताओ मैं अमाउंट कैसे कैलकुलेट करूँ, सोच के बोलो मैं अमाउंट कैसे कैलकुलेट करूँ. अमाउंट सोच के बोलो मैं अमाउंट कैसे कैलकुलेट करूं. वेरी सिंपल, मैं मार्च 2000 में हूं, मार्च 2000 में होते हुए भी देखने का अंतिम लक्ष्य क्या करने का, देखने का हमेशा एंड में कि एंड में कितना रहने वाला है. आज कितना है पता है, 400. ना कोई गया है ना कोई जाने वाला है, कोई इंफॉर्मेशन नहीं है. यदि कोई गया है वो बताया है या तो कोई जाने वाला है, वैसे भी आज ही पता चल गया है तो वो सब कंसिडर करने का. एंड में कितना रहने वाला है, एंड में वो एस्टिमेट करना है. हमारे प्रॉब्लम में ये फर्स्ट ईयर है, सेकंड ईयर है. बताओ हमारे प्रॉब्लम में क्या रहने वाला है एंड में. तो आंसर 500 ऑप्शंस रहने वाला है. बताओ एक एक ऑप्शन की वैल्यू कितनी है, 120. ओके, सो 60,000 फॉर टू एंड हाफ ईयर डिवाइड बाय 2.5 ईयर, ये 24,000 पर ईयर होता है, लेकिन टू ईयर ओवर हो गया. अब सुनना, यहां का तो आंसर 48 आ रहा है. कोई सोच के बता सकता है ये 48 क्या है, क्या कोई सोच के बता सकता है ये 48 क्या है, सोच के बोलो माइक में बोलो. एक ऑप्शन का वैल्यू है. नहीं नहीं, 48,000 क्या है, नहीं गलत जवाब. टू ईयर का. अरे वो क्यूमुलेटिव एक्सपेंस फॉर टू इयर्स है. देखो ना, 400 इनटू 120, 60,000 फॉर टू एंड हाफ ईयर डिवाइड बाय 2.5,
24 पर ईयर मल्टीप्लाई बाय 2, बताइए 48 क्या है? अरे बताइए 48 क्या है? ये तो क्यूमुलेटिव एक्सपेंस फॉर 2 इयर्स है, क्यूमुलेटिव 2 इयर्स के अंदर 48 जाना चाहिए, लेकिन हमने ऑलरेडी कितना पीएनएल में ट्रांसफर कर दिया है पहले ही, फर्स्ट ईयर में ही कितना कर दिया है? तो अभी कितना पीएनएल में ट्रांसफर करूं? सो फॉर्मूला बनता है माइनस ऑलरेडी रिकॉर्डेड इन पीएनएल, क्योंकि वो तो पहले ही चला गया, 48 टोटल 2 इयर्स में जाना है, 24 पहले ही चला गया, तो करंट ईयर में 24। फर्स्ट ईयर के लिए पता है इधर नील वर्ड क्यों लिखा? नील, मैंने बोला ना फॉर्मूला में आगे बढ़ाएगा, फर्स्ट ईयर में बताओ, क्योंकि वो फर्स्ट ईयर था, उसके पहले कितना पीएनएल में चला था? कुछ भी तो नहीं गया था, कुछ भी तो नहीं गया था। सो फर्स्ट ईयर में 24, सेकंड ईयर में क्यूमुलेटिव 48 है, लेकिन उसमें से जितना भी पहले माइनस हो गया माइनस कर दो, बचा है वो अभी जाएगा। सो अल्टीमेट आंसर है आपका 24,500 ऑप्शंस लाइकली टू वेस्ट एट एंड है, एक एक ऑप्शन का वैल्यू है 120 डिवाइड बाय 2.5 ईयर्स, तो वन ईयर का 24 मल्टीप्लाई बाय 2 ईयर ओवर 48, लेकिन ऑलरेडी पहले ही पीएनएल में 24 गया है, तो अभी 24 जाएगा, अभी कितना जाएगा करंट ईयर में? 24,000। बताओ करंट ईयर में कितना पीएनएल में जाएगा? 24,000। अब मैं आएगा थर्ड ईयर, आप पहले से एंट्री मत करना, कुछ भी क्वेश्चन है फील फ्री, चाहे तो आप वीडियो भी देख सकते हैं। अब थर्ड ईयर March 2002, ये मेरा थर्ड ईयर आने वाला है। ओके, थर्ड ईयर में क्या होने वाला है? एक तो 150 चला जा रहा है, इधर बीच में ही चला जाता है, मई में कोई चला गया ना, डेट भी दिया है, आप देखो ना कौन सी डेट में कोई आदमी चला गया है, 150 अनवेस्टेड फर्स्ट मई को, वो लेफ्ट हो गया, दैट मीन्स एंड में कितना बचा वेस्टिंग डेट पर, कितना लोगों वेस्ट हुआ? 350 वेस्ट हुआ। अब मैं थर्ड ईयर में आ गया, अब मैं यहाँ हूँ, मुझे देखना है करंट ईयर में कितना एक्सपेंस आउट करना है, सेम मेथड से 150 चला गया, 150 चला गया का कोई एंट्री नहीं है, थर्ड ईयर फर्स्ट में अनवेस्टेड ऑप्शन लैप्स्ड, एम्प्लॉई लेफ्ट, इसकी कोई एंट्री नहीं है। पता ही क्यों नहीं है? क्योंकि जब हम लोग एंडिंग में करेंगे ना हिसाब किताब 30 सितंबर को, तो ऑटोमेटिकली 350 का करेंगे, 150 का तो पहले ही हो जाएगा, ऑटोमेटिकली हो जाएगा। सो अनवेस्टेड ऑप्शन लैप्स्ड, नो एंट्री। अब 30 सितंबर को नेक्स्ट एंट्री होगी, नेक्स्ट 6 मंथ का भी तो एक्सपेंस करना, आप एंट्री मत लिखना, 30 सितंबर। अब मुझे वो 6 मंथ की एंट्री करनी पड़ेगी ना, 6 मंथ का एक्सपेंस आउट करना पड़ेगा ना, इधर से इधर का 30 सितंबर तक का, 30 सितंबर तक का मुझे एक्सपेंस आउट करना है, कितना एम्प्लॉई बचा है 350 के लिए, तो क्या एंट्री करूँ 30 सितंबर का? ध्यान से देखना, अभी मैं 30 सितंबर पर हूँ, आप मत लिखना जर्नल, बाद में लिखना। फर्स्ट में अनवेस्टेड ऑप्शन लैप्स्ड, एम्प्लॉई लेफ्ट, नो एंट्री, क्योंकि वो एंडिंग के हिसाब में हो जाएगा। अब इधर देखिए, अब ध्यान से देखना 30 सितंबर, हाँ ध्यान से देखना, अब क्या मुझे कोई हेल्प करेंगे थर्ड ईयर में कैसे करूं? बताओ नंबर ऑफ ऑप्शंस लाइकली टू वेस्ट एट एंड कितना लिखूं? सोच के बोलो, नंबर ऑफ ऑप्शंस लाइकली टू वेस्ट एट एंड कितना लिखूं? जल्दी से बोलो, 350, क्योंकि ये लास्ट ईयर है। फर्स्ट सेकंड ईयर में क्या करते पता है हम? फर्स्ट सेकंड ईयर की 31 को खड़ा रहते हुए एंड रिजल्ट देखते हैं कि कितना लाइकली है अपने प्रॉब्लम में। 350 इंटू 120 करिए कितना हो गया, 350 इंटू 120, पता है ये कितने साल का एक्सपेंसिस है? सोच के आंसर देना, 350 इंटू 120 कितना साल का एक्सपेंस है पता है? पूरा 2.5 ईयर का है, 42,000 होता है, डिवाइड बाय 2.5 ईयर, वन ईयर मिलता है,
मल्टीप्लाई बाय 2.5 ईयर ओवर, तो ये जो आंसर मिला ना 42, सोच के आंसर देना ये क्या है, सोच के आंसर देना ये क्या है, 42 क्या है, सोच के आंसर देना। अरे यार जल्दी बोलो ना, कितना साल का एक्सपेंसेस है? हाँ 2.5 ईयर क्यूमुलेटिव फॉर 2.5 ईयर है, लेकिन मुझे तो करंट ईयर का चाहिए, तो इसमें से क्या माइनस करूं, बोलो इसमें से क्या माइनस करूं? लास्ट टू इयर्स का। हाँ ऑलरेडी रिकॉर्डेड इन पीएनएल, फर्स्ट ईयर का 24, सेकंड ईयर का 24, तो बताओ ये मेरा आंसर क्या आ गया, -6। ओके -6 ऑलरेडी रिकॉर्डेड इन पीएनएल कितना था इधर 24। बोलो आंसर -6 आ गया। माइनस क्यों हुआ, क्योंकि हमने पीएनएल में ऑलरेडी 48 लिखा था, जबकि क्यूमुलेटिव फॉर 2.5 ईयर 42 होना चाहिए, तो ऑब्वियसली -6 हुआ। ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब माइनस हुआ तो बताओ एंट्री कैसे करूं, अभी माइनस हुआ तो एंट्री कैसे करूं, ऑब्वियसली रिवर्स एंट्री, ईसॉप आउटस्टैंडिंग मतलब प्रॉफिट हो गया, ये एम्प्लॉई कॉम्पेंसेशन एक्सपेंस, इसे चेंज इन एस्टिमेट बोलते। हमने जो पहले एस्टिमेट लगाया था वो उस वक्त के सर्कमस्टेंसेस पर बेस्ड था, सर्कमस्टेंसेस कैन चेंज, एस्टिमेट कैन चेंज, चेंज इन एस्टिमेट इज रिकॉर्डेड इन द सेम अकाउंट इन विच द ओरिजिनल ट्रांजेक्शन इज रिकॉर्डेड, ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नंबर 5 में बताया है, बींग करंट ईयर एक्सपेंस रिकॉग्नाइज्ड, वो रिवर्स है प्रॉफिट हो गया, एंड ये पीएनएल में क्रेडिट में चला जाएगा, इसे बोलते हैं चेंज इन एस्टिमेट। अच्छा ये दो एंट्री करने के बाद आप सोच सकते हैं एम्प्लॉई आउटस्टैंडिंग, ईसॉप आउटस्टैंडिंग में कितना बैलेंस एक्यूमुलेटेड हुआ होगा, पर एम्प्लॉई तो 120, कंबाइंडली आप बता सकते हैं कितना बैलेंस एक्यूमुलेटेड हुआ होगा, ट्रांसफर टू पीएनएल क्या बता सकता है मेरा ईसॉप आउटस्टैंडिंग में पर एम्प्लॉई, तो आई कैन से 120 का बैलेंस हुआ है, कंबाइंडिंगली बता सकते हैं कितना ईसॉप आउटस्टैंडिंग में बैलेंस जमा होगा, वेरी सिंपल 350 ऑप्शन का 42 जमा हो गया है, देखो ना 24 + 24 48, -6 रिवर्स हो गया 42, 350 ईसॉप का 120 के हिसाब से 42 है, बोलो अभी क्या बचा है ये प्रॉब्लम में, जल्दी से बताओ, क्वेश्चन भी आपके पास होगा, अभी हम शेयर्स अलॉट करने वाले हैं, वो लोग एम्प्लॉई शेयर खरीदने वाले हैं, आप क्वेश्चन पढ़ो आपके पास पड़ा है, 500 ऑप्शन दिया था, 1499 40 एक्सरसाइज प्राइस, 160 मार्केट, 2.5 ईयर मैक्सिमम एक्सरसाइज पीरियड इज 1 ईयर, हम 1 ईयर का टाइम देने वाले हैं, 150 अनवेस्टेड लैप्स हो गया, वो तो हो गया, नाउ 300 ऑप्शंस आर एक्सरसाइज एंड 50 लैप्स नहीं चाहिए उनको, 30 जून को 300 ऑप्शन वाले को शेयर खरीदना है, आप डायग्राम देखिए, अभी देखो 30 सितंबर के बाद उनके पास 1 ईयर है, तो 1 ईयर के बीच में पहला तो मार्च एंडिंग आ जाएगा, पता है 31 मार्च 2001 के बाद 31 मार्च 2 आ जाएगा, एंड इधर 30 जून 300 एक्सरसाइज एंड 50 क्या हो गया, लैप्स नहीं खरीदना है बोलता है, और 300 का क्या हुआ, एक्सरसाइज खरीदना है, कब, 30 जून को, ठीक है, फिलहाल मैं 30 सितंबर था, मैंने एंट्री कर दिया, सोच समझ के बोलना, सोच समझ के, ये डेट जो होती है ना ट्रांसफर टू पीएनएल वाली, ये डेट क्या लग रहा है, 30 सितंबर होनी चाहिए कि और कोई होनी चाहिए, जनरली हम
ट्रांसफर कब करते हैं आप बता सकते हैं? जनरली हम ट्रांसफर कब करते हैं? फाइनल अकाउंट बनाते हैं तब. फाइनल अकाउंट कब बनाते हैं? एंड ऑफ द ईयर. तो जनरली इसकी डेट एंड ऑफ द ईयर वाली होनी चाहिए, बट किसी ने 30 सितंबर भी लिख दिया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है. बस अभी फोर्थ ईयर आ जाएगा मेरा. फोर्थ ईयर 1/4/2002 टू March 3, इसके बीच में 30 जून को वो लोग शेयर्स खरीदते हैं. उसको बोलते हैं 300 शेयर्स परचेस्ड ऑप्शन एक्सरसाइज. 300 ऑप्शंस एक्सरसाइज्ड शेयर्स परचेस्ड. 300 ऑप्शंस एक्सरसाइज्ड शेयर्स परचेस्ड. 300 ऑप्शंस एक्सरसाइज्ड शेयर्स परचेस्ड. पहले मैं पर शेयर एंट्री करेगा, फिर 300 से मल्टीप्लाई करेगा. इंटरेस्टिंग एंट्री है ये. देखो आप ध्यान से देखो डायग्राम में. अब 1/4/99 से 2.5 ईयर हो गया हमारा 30 सितंबर. बाद में हम 1 ईयर देने वाले हैं अप टू 30 सितंबर 2002, मगर उसके पहले ही 30 जून को 300 ऑप्शन एक्सरसाइज. 50 तो वो कभी नहीं करने वाला है, बोलते जाने देंगे. हमारा फर्स्ट ईयर March 2 खत्म हो गया, सेकंड ईयर March 1 खत्म हो गया, थर्ड ईयर March 2 खत्म हो गया, एंड फोर्थ ईयर चल रहा है. ओके, 300 ऑप्शन एक्सरसाइज शेयर्स परचेस्ड. क्या बता सकते हैं एंट्री क्या होगी? पर शेयर एंट्री बताओ. पर शेयर अमाउंट बोलो. बैंक डेबिट कितना पर शेयर? 40 रुपीज रोकड़ा. इसो आउटस्टैंडिंग में हमारा कितना बैलेंस जमा हो गया है पर शेयर बताओ? 120. दैट मीन्स हमने कंपनी वाले ने ये शेयर्स कितने में बेचा है? याद करिए, हमने ये शेयर्स बेचा कितने में एम्प्लॉय को? 160 में. कैसे? 40 कैश, 120 का काम. ठीक है, टू व्हाट? टू शेयर कैपिटल. फेस वैल्यू बताओ, फेस वैल्यू कितना है? से 10. तो फिर 150 क्या होगा? 150 क्या होगा? सिक्योरिटीज प्रीमियम. हमने 160 में शेयर्स बेचा है, हमने 160 में शेयर्स बेचा है, 40 रुपीज कैश, 120 का काम, 160 ब्रेकअप, 10 फेस वैल्यू, 150 प्रीमियम. ये पर शेयर एंट्री है. लाइकवाइज अभी मैं किससे मल्टीप्लाई करूं? टोटल कितना शेयर खरीदना है? 300. इंटू 40 12,000. 300 इंटू 120 36,000. फेस वैल्यू 3,000. प्रीमियम 45. पता है हमारे पास 350 का 120 के हिसाब से 42 का ईसोप आउटस्टैंडिंग में बैलेंस जमा हो गया था, उसमें से 36,000 यूज कर दिया, 6,000 बचा है. ये 6,000 किसका बचा है पता है? 50 ऑप्शंस का. 350 में से 300 का हमने यूज कर दिया है, 50 ऑप्शन का बचा है अभी भी. वो लैप्स हो जाएगा, उनको नहीं खरीदना है शेयर. इनोवेशन क्या आएगा? बींग 300 ऑप्शंस एक्सरसाइज्ड. अभी भी एक एंट्री बाकी है, सोच के बोलो कौन सी एंट्री बाकी है. देखो मेरा एक साल कब पूरा होने वाला है? एक साल. और 30 सितंबर के बाद अनदर 30 सितंबर, वो लास्ट डेट है. ये 30 सितंबर लास्ट डेट है, उसके बाद वो लोग शेयर नहीं खरीद सकते हैं. तो 50 वेस्टेड ऑप्शन लैप्स्ड, नहीं खरीदना है उनको. इसकी एंट्री तुम बताओ, मैं नहीं बताएगा, मैंने आज ही समझा दिया था सब कुछ. इसकी एंट्री बताओ. 50 वेस्टेड ऑप्शन लैप्स्ड, उनको शेयर नहीं खरीदना है. कितना बैलेंस जमा है? पर शेयर 120 मल्टीप्लाई बाय 50, 6,000. किधर जमा है? ईसोप आउटस्टैंडिंग में जमा है. अभी नहीं चाहिए, कहाँ ट्रांसफर करूँ? सोच के आंसर दो. जनरल रिजर्व.
वेरी नाइस, कौन बोल रहा है ये? कुछ कुछ तुम एकदम सही हो गया ये टाइम, लगता है तुमने अपने आसाम वाले दोस्त की संगत छोड़ दी है, या तो वो सब तुम्हारे जैसे व्हाट वी कॉल सुधर गए, अच्छा पढ़ रहे, इज दैट राइट? अकुश तू अकेला सुधर गया है कि बाकी के सब भी सुधर गए हैं? एक आसाम की स्टूडेंट आईएम की तैयारी कर रही है तो वो भी सुधर गई होगी, बाकी का क्या है? करण, वचन, पलक, अनुराग, वो सब का क्या हाल है? आंसर नहीं आ रहा है, क्या कौन है ये? सब पलक। पलक तुमको भी एमबीए करना है? हाँ, मैंने तुम्हारे लिए फाइंड आउट कर लिया है इंस्टीट्यूट कौन सी है, लेक्चर के बाद बताता हूँ, ठीक है? ईसोप आउटस्टैंडिंग टू जनरल रिजर्व, ये प्रॉब्लम पूरी तरह से खत्म हो गया है। आप इसका लेजर अकाउंट भी बना सकते हैं, एवरी ईयर एक्सपेंस को तो पीएनएल में ट्रांसफर कर देना होगा और ईसोप आउटस्टैंडिंग का बैलेंस खुद करिए, लेजर अकाउंट कोशिश करो बनाने की। लेजर अकाउंट बनाने की कोशिश करो, ये प्रॉब्लम खत्म हो गया, दिस सम इज ओवर इन ऑल रिस्पेक्ट, खाली लेजर अकाउंट बाकी है, वो तो आप बना ही सकते हैं कभी भी। चलिए स्टार्ट करें आगे, क्या मैं लेजर अकाउंट बनाऊं? क्या आपने इतना लिख दिया है? सर नोट्स इसके बाद बन। हाँ वो नोट्स टू अकाउंट्स सर, वो अपने कैलकुलेशन जो किया था ना, इधर ही तो है कैलकुलेशन, मेरा इधर ही तो है, इधर ही है सब कैलकुलेशन। सर नहीं, आपने वो बाद में लिखने बोला था ना, वो कैलकुलेशन। हाँ हाँ हाँ, अच्छा हो गया, या वो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट था, दैट्स राइट, वेरी वेरी गुड, अच्छा किया तुमने याद करवाया, या दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कैलकुलेशन, बिल्कुल सही है, आपको लिखना है, उसके बाद कोशिश करना लेजर अकाउंट खुद बनाने की। प्लीज गो थ्रू दिस वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, है वापस टीवाई बीकॉम में भी आ रहा है, मतलब कि सीए फाइनल में आ रहा है, बेस वहां यही है। होगा तो मुझे बोलना, हम लोग लेजर अकाउंट भी बना सकते हैं, टाइम है तो फटाफट लिखो। लिख दिया तो मुझे बोलना, अपने को लेजर अकाउंट बनाना है।
नहीं तो फिर सेकंड सम में लेजर अकाउंट बनाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे. विल मेक द लेजर अकाउंट इन द सेकंड सम, नो इश्यू. फॉर्मूला में नंबर ऑफ ऑप्शंस लाइकली टू वेस्ट एंड एंड इज वेरी इंपॉर्टेंट. मतलब एट द एंड ऑफ एवरी ईयर खड़े खड़े हम देखते हैं, अंतिम लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करते हैं, कितने ऑप्शन रहने वाले हैं उसके हिसाब से एक्सपेंस करते हैं. हाँ, हमारे प्रॉब्लम में ये नहीं दिया था तो हम एज्यूम करते जो भी है वो सब रहेंगे एंड में. चले लिख दिया, जल्दी बोलो आया ना. जो लोग ने लिख दिया ओ फॉरवर्ड टाइप करो, जो लोग ने भी लिख दिया ओ फॉरवर्ड टाइप करो. ओह वेरी गुड. ठीक है, अभी जरा ध्यान से देखो हमने ये सम कैसे किया. हमने पूरा डायग्राम स्टार्ट से लेके एंड तक स्टार्टिंग में नहीं बना दिया. मैंने सिर्फ क्या किया था, पहले 1499 लिखा और ये 2.5 ईयर वाली डेट लिखी, बस उसके आगे का मैंने नहीं लिखा था. ये मेरा फर्स्ट ईयर है, ये मेरा सेकंड ईयर, मेरा 6 मंथ है. फिर हमने सीधा एंट्री स्टार्ट किया, ग्रांट डेट नो एंट्री, फिर आगे एंड ऑफ फर्स्ट ईयर. एंट्री तो दो ही है, एम्प्लॉई एक्सपेंसेस टू ईसोप आउटस्टैंडिंग, एम्प्लॉई एक्सपेंस नॉमिनल अकाउंट है, पीएनएल में चला जाता है. अमाउंट कैसे निकालते हैं वो इंपॉर्टेंट है. तो आंसर भले हम फर्स्ट ईयर में है, हमारे को लक्ष्य तो एंड पर ही केंद्रित करने का, एंड में कितने लोग रहने वाले हैं वो एस्टिमेट अभी से करने का. हमको नहीं दिया था एंड में कितने रहने वाले हैं, ना हमको दिया था कितने गए, ना लाइकली टू को एडवांस में नहीं दिया था. तो हम मानते हैं कि ऑल 400 एंड में रहने वाला है, बस हो गया 400 ऑप्शंस इंट्रिंसिक वैल्यू. हमको रियलिटी में फेयर वैल्यू ऑफ ऑप्शन लेना होता है, फेयर वैल्यू ऑफ डिस्काउंट लेना होता है, वो कभी नहीं देते तो हम इंट्रिंसिक वैल्यू लेते. इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होता है, ग्रांट डेट का मार्केट प्राइस माइनस एक्सरसाइज प्राइस. तो 60,000 आता है, लेकिन वो तो 2.5 इयर्स का है, उसमें से 1 ईयर चला गया. पहले पीएनएल में कुछ नहीं था तो अभी जाएगा. फिर सेकंड ईयर में आए सेम वे 500 ऑप्शन 120, ये 2.5 ईयर का है, 2 ऑलरेडी ओवर है तो 48 हो जाएगा क्यूमुलेटिव, 24 लास्ट ईयर गया तो अभी 24 जाएगा. थर्ड ईयर में ओनली 350 क्यों है, क्योंकि 150 चले गए, तो 350 इंटू 120 42,000, 2.5 ईयर्स ऑलरेडी ओवर, 42 2.5 ईयर का है, लेकिन पहले 2 साल में 48 चला गया, माइनस 6, तो मेरी एंट्री रिवर्स हो गई. माइनस 6 में मेरी एंट्री रिवर्स हो गई, तो अभी एक्सपेंस पीएनएल में ऐसे इनकम चला गया, पीएनएल में इनकम हो गया. अब मेरा पैसे कितने जमा हो गए इस आउटस्टैंडिंग में पता है ना, 350 ऑप्शन का 120 के हिसाब से 42,000 जमा हो गया था. क्लियर? ठीक है. 300 पीपल वॉन्ट टू बाय, 300 ऑप्शन एक्सरसाइज, तो मैंने एंट्री किया 40 रुपीज कैश बैंक डेबिट, 120 इसो पाउस्टिंग का जमा है, तो पर शेयर मुझे 160 मिलता है ऑन 300 शेयर्स. उसमें से 160 में से 10 प्रीमियम, अरे 10 फेस वैल्यू, 150 प्रीमियम. और 50 लोग बोलते नहीं चाहिए, तो ठीक है वो जनरल रिजर्व में जाने दिया. क्लियर? तो ये हमारा सम था. पूरा लेक्चर रिकॉर्डेड है.